हेलो दोस्तों, तो आज थोड़ा लेट हो गया मुझे क्योंकि दोस्तों फाइनेंस में कैसा है, फाइनेंस में आप जब जॉब कर रहे हो ना तो यहाँ आपका डेली टारगेट और मंथली टारगेट होना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कि आज तो कुछ हुआ नहीं मेरा ख़ास, तो यहाँ तो 1 घंटा एक्स्ट्रा बिठा के रखा था हमको, और मैं ही नहीं था, मेरे और दोस्त भी थे जिनका हुआ नहीं था। तो ठीक है, अभी 1 घंटा टोटल लेट छोड़ा उन्होंने मुझे, एक भी नहीं, 1.25 घंटा लेट छोड़ दिया है। अभी मैं थाने स्टेशन में पहुंच गया हूँ। वैसे थाने स्टेशन पे आज तो इतनी लिटरली इतनी गर्दी है ना, आपको मैं एक क्लिप भी ऐड करके दिखाता हूँ। मैं तो खुद डर गया था यार, मतलब आज मैं कैसे जाऊँगा। एक डोर पे कम से कम नहीं बोल के भी कम से कम 8 से 7 बंदे एक्स्ट्रा चढ़े थे बस डोर पर। कम से कम दोस्तों में 2 से 3 ट्रेन छोड़ दिया मैंने, ऊपर ऊपर